मेरे घर में चिकन बहुत पसंद किया जाता है, इसलिए आज मैंने बनाया स्वादिष्ट और क्रिस्पी चिकन 65। सबसे पहले मैंने 250 ग्राम बोनलेस चिकन लिया, फिर उसमें चावल का आटा, बेसन, अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च का पेस्ट, गरम मसाला, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, नमक और एक अंडा डालकर अच्छे से मिक्स किया। अब इसे 10 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दिया। इसके बाद गरम तेल में चिकन को गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया। फ्राई होते ही इसकी खुशबू पूरे घर में फैल गई। फिर इसे कटे हुए प्याज, नींबू और अपने पसंदीदा सॉस के साथ सर्व किया। बाहर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी, खाने में बेहद स्वादिष्ट ये चिकन 65 मिनटों में तैयार हो जाती है।